तो हेलो फ्रेंड, आप देख सकते हैं ये सागवान का दरवाज़ा है, CNC कार्विंग में है। तो आज बहुत अच्छा डिजाइन लगता है देखने में, देख सकते हैं। अभी इसमें रेगमाल मार के रखा हुआ है, यहाँ पे तैयार है, इस पर कलर चढ़ेगा, फाइनल है। तो इस पर कलर चढ़ा के प्रोसेस आगे करेंगे। तो देख सकते हैं, हमारे वीडियो में बने रहें। तो हमारे वीडियो नए से नए देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। देख सकते हैं काफ़ी अच्छे डोर हैं, डिजाइन में CNC डिजाइन में है, बहुत अच्छा डिजाइन है।